إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين حضرات ابھی خطبہ مسنونا کے بعد میں نے آپ کے روبرو سورۃ التوبہ کی ایک آیت تلاوت کی ہے اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت میں اہل ایمان سے مخاطب ہو کر ایک بات کا حکم دیا ہے چنانچہ اللہ تعالی نے کہا کہ اے ایمان والو اللہ سے ڈرو اور سچے لوگوں کے ساتھ ہو جاؤ سچے لوگوں کے ساتھ ہو جاؤ کا مطلب کیا ہے یہ آیت جس سبب سے نازل ہوئی اور جس سیاق میں نازل ہوئی اس کو سامنے رکھتے ہیں تو سمجھ میں آتا ہے یہ آیت نازل ہوئی حضرت کعب بن مالک رضی اللہ عنہ اور ان کے ساتھیوں کے سلسلے میں تبوک کے سفر میں یہ پیچھے رہ گئے تھے ان کے ساتھ یہ تو صادق الایمان تھے تین صحابہ سچے مومن تھے تینوں صحابہ کعب بن مالک رضی اللہ عنہ ہلال بن امیہ رضی اللہ عنہ مرارہ بن ربیعہ رضی اللہ عنہ وہیں بہت سارے منافقین بھی تبوک کے سفر میں پیچھے رہ گئے تھے چنانچہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سفر سے لوٹے تو جو منافق تھے وہ جھوٹ بول کر بچ گئے انہوں نے جھوٹے عذر پیش کیے اللہ کے نبی ہم سفر میں آپ کے ساتھ اس لیے چل نہ سکے کہ ہمارے پاس فلاں عذر تھا فلاں مجبوری تھی فلاں بیماری تھی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے ظاہر کا اعتبار کرتے ہوئے ان کے عذر کو قبول فرمایا انہیں کوئی سزا نہ دی حالانکہ وہ جھوٹ بول رہے تھے منافق تھے لیکن وہی یہ جو تین سچے صحابہ تھے کعب بن مالک ہلال بن امیہ مرارہ بن ربیعہ رضی اللہ عنہ اجمعین انہوں نے سچ کہا اور سچ کہنے کی وجہ سے انہیں باقاعدہ سزا جھیلنی پڑی انہوں نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کے کہا اے اللہ کے نبی کوئی عذر نہیں تھا ہمارے پاس کوئی مجبوری نہیں تھی ہمارے پاس بالکل ہم صحیح تھے تندرست تھے سب کچھ تھے غفلت اور سستی ہو گئی سچ کہا جب سچ کہا تو سزا ملی سزا یہ ملی کہ 50 دن تک کے لیے مدینے والوں نے ان سے بات چیت اور گفتگو ترک کر دی پیارے نبی کے حکم سے 50 دن بعد ان کی توبہ قبول ہوئی اور آسمان سے یہ آیتیں نازل ہوئیں اور ان آیتوں میں یہ اعزاز بخشا گیا ان تین صحابہ کو جو سچ بول کر سزا کے مستحق ٹھہرے لیکن اس سچائی کی وجہ سے اللہ کی نظروں میں ان کا مقام اور مرتبہ بہت بلند ہو گیا چنانچہ اللہ تعالیٰ نے اس سیاق میں ان تین شخصیتوں کو نمونہ اور آئیڈیل کے طور پر اہل ایمان کے سامنے پیش کرتے ہوئے کہا اے ایمان والو اللہ سے ڈرو اور سچوں کے ساتھ ہو جاؤ حضرات اس آیت کی روشنی میں جو پیغام اور جو میسج میں آج کے خطبے میں آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں یا دینا چاہتا ہوں یہ آیت جہاں بہت ساری چیزوں پر دلالت کرتی ہے وہیں ایک بہت بڑا پیغام اور ایک بہت بڑا سبق یہ بھی دیتی ہے یہ آیت کہ زندگی میں اچھے اور سچے لوگوں کی صحبت اختیار کرنا چاہیے اللہ نے کہا کونوا مع الصادقین سچے لوگوں کے ساتھ ہو جاؤ اچھوں کی صحبت اختیار کرنا چاہیے سچوں کی صحبت اختیار کرنا چاہیے نیک لوگوں کی صحبت اختیار کرنا چاہیے عبادت گزاروں کی صحبت اختیار کرنا چاہیے
अल्लाह वालों की सोहबत इख्तियार करना चाहिए। आप बताइए कोई रास्ता हो जो खतरात से भरा हुआ रास्ता हो, जिस रास्ते में कदम कदम पर खतरात हो, उस रास्ते पर कोई भी मुसाफिर तन्हा चलना नहीं चाहेगा, क्योंकि अगर उस रास्ते पे वो तन्हा चलेगा लुट जाएगा, खतरात में घिर जाएगा, हिम्मत हार जाएगा, हौसला हार बैठेगा, कदम आगे नहीं बढ़ा सकेगा, इसलिए कि रास्ता खतरात से भरा हुआ है। इसीलिए खतरात से भरे हुए रास्ते पर कोई भी शख्स तन्हा चलने के बजाय अपने हम ख्याल, अपने हम फिक्र अहबाब की जमात के साथ चलना चाहता है, ताकि कोई भी खतरा आए तो उसका वह मुकाबला कर सके। दीन का रास्ता भी याद रखो, यह खतरात से भरा हुआ रास्ता है, चैलेंजेस से भरा हुआ रास्ता। क्यों? इसलिए कि इस रास्ते में कदम कदम पर शैतान रजीम इबलीस से मर्दूद अपनी जुर्रियत के साथ हमें शिकार करने के लिए जाल बिछाए हुए बैठा है। ये कदम कदम पर खतरात से भरा हुआ रास्ता है दीन का रास्ता, इसलिए इस रास्ते में नेक लोगों की सोहबत, अल्लाह वालों की सोहबत और अच्छे लोगों की सोहबत बहुत जरूरी हो जाती है। इसलिए कुरान मजीद की कई आयतों में, अहादीस में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बात की तालीम दी है कि जिंदगी में हमेशा नेक लोगों के साथ जुड़ के रहो, अल्लाह वालों के साथ जुड़ के रहो, उनसे करीब रहो। सूरह कहफ तो हम पढ़ते हैं हर जुमा, सूरह कहफ में अल्लाह ताला ने कहा वस्बिर नफ्सक मअल लजीन यदउन रब्बहुम بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا। ऐ पैगंबर, अपने आप को बांध लीजिए उनके साथ, मजबूत कर लीजिए अपने ताल्लुक को उन लोगों के साथ, अपने रिश्ते को मजबूत कर लीजिए उन लोगों के साथ जो लोग के सुबह शाम अल्लाह रब्बुल इज्जत को पुकारा करते हैं, उसकी इबादत में मसरूफ है। वला तअदु अइनाक अनहुम, और इन नेक और साले इबादत गुजार बंदों से आपकी निगाहें तजावुज ना करें, आगे ना बढ़े। वला तुतिअ मन अगफलना कल्बहु अन ज़िक्रिना वत्तबअ हवा, और जिन लोगों की जिंदगियों में गफलत तारी है उनको ना देखें आप, उनकी पैरवी ना करें आप, उनको नमूना ना बनाएं आप, जिनकी जिंदगियां गफलत में गुजर रहे हैं। जो अल्लाह वाले हैं, अल्लाह की इबादत में जिनके लैलो नहार गुजर रहे हैं, जिनके सुबह शाम गुजर रहे हैं, इन अल्लाह वालों की सोहबत इख्तियार कीजिए। खिताब पैगंबर से है, वस्बिर नफ्सक, मुखातब सारी उम्मत है। अल्लाह ने सूरह फुरकान में कहा, देखिए कि नेक सोहबत जो लोग नहीं अपनाते और बुरी सोहबत अपनाते हैं, कल कियामत के रोज उनके हक में क्या पछतावा आएगा। कुरान ने कहा वयौम यअद्दु अद्दालिमु अला यदैहि यकूलु या लैतनी इत्तखज़्तु मअर रसूलि सबीला या वैलता लैतनी लम अत्तखिज़ फुलानन खलीला लक़द अज़ल्लनी अनिल ज़िक्र बादा इज़ जाअनी। याद करो उस दिन को जिस दिन जालिम अपनी उंगलियां चबा चबा कर हसरत से कहेगा, काश के मैंने रसूल की सोहबत अपना ली होती, काश के मैंने रसूल की सोहबत अपना ली होती, और या वैलता लैतनी लम अत्तखिज़ फुलानन खलीला, हाय अफसोस दुनिया में मैं फलान शख्स को जो कि गुमराह था दोस्त न बनाया होता, उसकी सोहबत न अपनाई होती। लक़द अज़ल्लनी यानी ज़िक्र बादा इज़ जाअनी, इस बुरी सोहबत ने, इस बुरे दोस्त ने क्या किया, नसीहत मुझ तक आ चुकी थी, हिदायत मुझ तक आ चुकी थी, हक मुझ तक पहुंच चुका था, हिदायत के मुझ तक आने के बावजूद उसने मुझे गुमराह कर दिया, बहका दिया। वकाना शैतानु लिल इंसानी खदूला, और शैतान तो है ही इंसान को बेयारो मददगार छोड़ने वाला। इस तरह हज़रात कुरान मजीद की बेशुमार आयतें हैं जो हम सबको, आप सबको, हर साहिब ईमान को इस बात की तालीम देती हैं कि नेक और अल्लाह वालों की सोहबत इख्तियार करो दुनिया में, अगर दीन पर इस्तेकामत मतलूब हो। हदीस में भी प्यारे नबी ने फरमाया सलावातुल्लाहि व सलामुहु अलैहि, ला तुसाहिब इल्ला मुमिना व ला याकुल तआमक इल्ला तकी, ला तुसाहिब इल्ला मुमिना वला याकुल तुआमक इल्ला तकी। कहा कि सोहबत अगर अपनानी हो तो मोमिन की अपनाओ, और तुम्हारे दस्तरखान पे बैठकर कोई खाए तो मुत्तकी लोग खाएं। कोशिश करो कि तुम्हारे दस्तरखान पे मुत्तकी लोग बैठे, अल्लाह वाले बैठे, इबादत गुजार बंदे बैठे, ये सआदत मंदी है, ये खुश नसीबी है। और दो दोस्त बनाना हो, सोहबत किसी की अपनानी हो तो अहले ईमान की अपनाओ और अहले ईमान को दोस्त बनाओ। आप गौर कीजिए हज़रात सहाबा-ए-किराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन, जिन्हें
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت کا شرف حاصل تھا، صبح و شام ان کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت میں گزرتے تھے، لیل و نہار ان کے پیارے نبی کی صحبت میں گزرتے تھے۔ دیکھو ان کی زندگی میں پیارے نبی کی صحبت کا جو اثر تھا، پیارے نبی کی صحبت کو وہ کتنی بڑی دولت سمجھتے تھے، کتنا بڑا سرمایہ سمجھتے تھے۔ صحابہ جب پیارے نبی ان کو یہ آفر دیتے ہیں، ان کی خدمت سے متاثر ہو کر، جیسے ربیعہ بن کعب الاسلمی رضی اللہ عنہ کی حدیث ہے، سل مانگنا ہے جو مانگو دیے جاؤ گے۔ حضرت ربیعہ بن کعب رضی اللہ عنہ کو پیارے نبی کوئی آفر دے رہے ہیں، جو مانگنا ہے مانگو، میں اللہ سے سفارش کروں گا وہ چیز مل جائے گی، دنیا اور آخرت کے خزانے وہ مانگ سکتے تھے۔ حضرت ربیعہ بن کعب الاسلمی رضی اللہ عنہ نے کیا مانگا؟ کہا اللہ کے نبی بس ایک چیز چاہیے، ایک چیز چاہیے۔ کہا کیا ہے؟ کہا اسألک مرافقتک فی الجنہ، دنیا میں جیسے آپ کی صحبت ہمیں نصیب ہوئی، بس آخرت میں جنت میں بھی آپ کی صحبت نصیب ہو جائے، بس یہ چیز مانگتا ہوں میں۔ غور کیجئے صحبت نبوی کی جو لذت انہیں ملی ہوئی تھی، صحبت نبوی سے ان کی زندگیوں میں جو تبدیلیاں آئی ہوئی تھی، پیارے نبی کی صحبت کو وہ کتنا بڑا سرمایہ اور کتنی بڑی دولت سمجھتے تھے۔ اسی لیے سورہ نساء کی آیت جب نازل ہوئی، پورے مدینے میں خوشی کا ماحول تھا، اور صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کو اس دن اتنی خوشی ہوئی، اتنی خوشی ہوئی جب یہ آیت نازل ہوئی، جو آیت اہل ایمان کو پیارے نبی کی صحبت کی بشارت دیتے ہوئے، وَمَنْ يُتَعِ اللَّهَ وَالرَّسُولِ فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَئِكَ رَفِيقًا۔ یہ آیت جب نازل ہوئی، جو کوئی اللہ کی اطاعت کرے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرے، وہ کل کس کے ساتھ ہوگا؟ انبیاء کے ساتھ ہوگا، صدیقین کے ساتھ ہوگا، شہداء کے ساتھ ہوگا، صالحین کے ساتھ ہوگا۔ وَحَسُنَ أُولَئِكَ رَفِيقًا، ان سے اچھے دوست آخر کون ہو سکتے ہیں؟ یہ آیت جب نازل ہوئی، صحابہ کو اتنی خوشی ہوئی، کیونکہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آخرت میں صحبت کی بشارت سنا رہی تھی آیت۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ پیارے نبی کی صحبت کا اثر جو صحابہ کے دلوں پر تھا، اس کو بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں ایک حدیث میں کہ لوگو، جس وقت پیارے نبی نے جس دن مکہ سے مدینہ ہجرت کی تھی، ہجرت کر کے آپ مدینہ آئے تھے، آپ کی آمد سے مدینہ کی گلی گلی روشن ہو گئی تھی، آپ کی آمد سے مدینہ کی گلی گلی روشن ہو گئی تھی، اور جس دن آپ کا انتقال ہوا مدینہ تاریک ہو گیا ہماری نظروں میں۔ اور آگے جو جملہ فرماتے ہیں حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ، جب ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دفن کر کے گھر لوٹے، آپ کو دفن کر کے گھر لوٹے، تو انکرنا قلوبنا، ہم سب نے یہ محسوس کیا کہ ہمارے دل بدل گئے ہیں، دلوں کی کیفیت بدل گئی ہے۔ پیارے نبی جب ہمارے درمیان تھے، ہم پیارے نبی کی صحبت کے سائے میں جب ہم تھے، اس وقت ہمارے دلوں کی جو کیفیت تھی، اور اب جب آپ نہ رہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہم زمین میں دفن کر آئے، پورے مدینے والوں نے محسوس کیا کہ ہمارے دل اور ہمارے دلوں کی کیفیت بدل گئی ہے۔ حضرات، یہ اپنی جگہ ایک قانون ہے، یہ اپنی جگہ ایک اصول ہے کہ دین پر استقامت کے لیے، دین پر استقامت کے لیے نیک اور صالح لوگ جو موحد ہوتے ہیں، متبع کتاب و سنت ہوتے ہیں، عبادت گزار ہوتے ہیں، دیندار ہوتے ہیں، اہل صلاح اور اہل زہد ہوتے ہیں، ان کی صحبت اختیار کرنی چاہیے۔ آپ حضرت سلمان فارسی رضی اللہ عنہ کا واقعہ سنتے ہیں، آپ نے سنا ہوگا، آپ میں سے بہت سو نے پڑھا بھی ہوگا۔ حضرت سلمان فارسی رضی اللہ عنہ کے واقعے میں بہت ساری عبرتیں ہیں، بہت سارے سبق ہیں، اس میں سے بہت بڑا سبق یہ ملتا ہے حضرت سلمان فارسی کے واقعے سے، کہ وہ دین پر اور حق پر قائم رہنے کے لیے ایک اچھی صحبت کو کیسے ڈھونڈتے ہیں، کہاں کہاں تلاش کرتے ہیں۔ حضرت سلمان فارسی رضی اللہ عنہ فارس کے ایک مجوسی گھرانے میں پیدا ہوئے، جو آگ کی پرستش کیا کرتا تھا، مذہبی گھرانے میں پیدا ہوئے تھے۔ اور ہوا یہ کہ ایک دن ان کا گزر ایک چرچ پر ہوا، وہاں طریقہ عبادت دیکھا، پسند آیا، معلوم کیا یہ کون سا دین ہے، یہ کون سا مذہب ہے، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا تعارف سب انہیں ملا، تو وہ اپنے آبائی مذہب کو چھوڑ کر کرسچینٹی اختیار کر لیے۔
और हम चाहे तो बोल सकते हैं मुसलमान हो गए। क्यों जानते हैं? ये प्यारे नबी की बैसत से पहले का वाकया है, ये उस वक्त का वाकया है जब अभी प्यारे नबी नबी बनकर नहीं आए थे, और प्यारे नबी के नबी बनकर आने से पहले दुनिया में इस्लाम किसे कहा जाता था? जो ईसा अलैहिस्सलाम के मानने वाले थे, क्योंकि अभी वो शरीयत मनसूख नहीं हुई थी। इस तरह ईसाइयत को कबूल किया हजरत सलमान ने, बाल्फा से दिगर मुसलमान हो गए वो। अब उन्हें जो फिक्र रही कि जो नेमत मुझे हक की मिली है उस नेमत पे मैं कैसे कायम रहूं। शाम से एक वफद आया, उस वफद के साथ होकर वो शाम चले गए। शाम का जो मरकजी चर्च होता, मरकजी चर्च था, उसका जो सबसे बड़ा पोप था, पादरी था, उसके पास गए, सारा माजरा बयान किया। कहा कि देखो, घर की मोहब्बत को कुर्बान किया है मैंने, वतन की मोहब्बत को कुर्बान किया है मैंने, बस हक पे कायम रहने के लिए आपकी सोहबत चाहता हूं। उस पादरी ने इनकी दरख्वास्त को कबूल किया और अपनी सोहबत में रख लिया इनको। जब उसकी मौत का वक्त आया तो हजरत सलमान ने कहा, अच्छा आप मरने से पहले मुझे यह वसीयत कर जाएं कि आपके बाद हक पे कायम रहने के लिए मैं किसकी सोहबत इख्तियार करूं। उसने कहा कि ऐसा करो, मेरे वफात के बाद तुम मौसिल चले जाना, मौसिल में फलाम पादरी है, उसकी सोहबत में रहना। इसकी वफात के बाद हजरत सलमान मौसिल चले गए, मौसिल के फलां पोप के पास जाके उससे दरखास्त की, मुझे हक पे कायम रहना है, अपनी सोहबत में मुझे रख लेना। उसने दरखास्त कबूल की और उन्हें अपनी सोहबत में रख लिया। यहां तक कि उसकी भी वफात और मौत का वक्त आया तो सलमान फारसी रजी अल्लाह अन्हु ने उससे कहा कि मुझे आपके बाद हक पर कायम रहने के लिए किसकी सोहबत में अपनाऊं। उसने कहा, अमूरिया चले जाओ, अमूरिया में एक पादरी रहता है, उसकी सोहबत में रहना। इसके कफन दफन के बाद वो अमूरिया चले गए और उस पादरी से मुलाकात करके उससे दरखास्त की, मुझे हक पे कायम रहना है, अपनी सोहबत में रख लीजिए। उसने दरखास्त मंजूर की। यहां तक के जब उसके इंतकाल का वक्त आया तो हजरत सलमान ने उससे कहा कि मुझे आपके बाद हक पे कायम रहना है, मैं किसकी सोहबत इख्तियार करूं। उसने कहा, नसीबैन चले जाओ, नसीबैन में फलां पादरी रहता है, उसकी सोहबत में रहना। हजरत सलमान, देखिए याद रखिए, तबके सहाबा में हजरत सलमान की खसूसियत थी कि इन्होंने बड़ी लंबी हयात पाई थी। उसूदुल गाबा और दूसरी तारीख की किताबों के मुताबिक हजरत सलमान की उम्र 200 साल से ज्यादा थी, 200 साल से जायद। मुख्तलिफ अकवाल हैं, बहरहाल अक्सर मुअर्रिखीन लिखते हैं हजरत सलमान ने 200 साल से जायद की उम्र पाई। और ये जो पोप के बाद पोप बदलते रहे, इमाम ज़हबी रहमतुल्लाह अली की सियर व आलाम नुबला के मुताबिक तकरीबन 8 से 10 पोप इन्होंने बदले और बाद में प्यारे नबी तक वो पहुंचते हैं, वो अलग तफसीलात हैं। मुझे इस वाकये से जो चीज बताना मकसूद है वो ये है कि हजरत सलमान फारसी रजी अल्लाह वान हक पर कायम रहने के लिए, हिदायत पर कायम रहने के लिए वो जो मजहबी रहनुमा हैं उनकी सोहबत को अपनाते हैं और उनकी सोहबत को जरूरी समझते हैं। देखो, एक चीज होती है शख्सियत पसंदी और एक चीज होती है शख्सियत परस्ती, दोनों में फर्क है। शख्सियत पसंदी ये मतलूब है, ये होना चाहिए, शख्सियत परस्ती ये नहीं होना चाहिए। शख्सियत पसंदी क्या है? किसी से मोहब्बत करना उसकी इबादत की वजह से, उसकी तौहीद की वजह से, उसके जज्बे इत्तिबा सुन्नत की वजह से, उसके अखलाक की वजह से, ये शख्सियत पसंदी है और शरीयत कहती है ये होना चाहिए। और एक है शख्सियत परस्ती, ये नहीं होना चाहिए। किसी को खुदाई का दर्जा दे देना, जैसा कि नेक सोहबत के नाम पर सूफिया हजरात में हमें देखने को मिलता है, पीरी मुरीदी से जुड़े हुए अहबाब में देखने को मिलता है कि वो नेक सोहबत का मतलब लेते हैं शख्सियत परस्ती। शख्सियत परस्ती गलत है, शरीयत में इसकी कहीं इजाजत नहीं है, लेकिन शख्सियत पसंदी मतलूब है। आप असलाफ़े किराम रहमतुल्लाह अलैहिम अजमाइन की जिंदगियों को देखिए। असलाफ़े किराम रहमतुल्लाह अलैहिम अजमाइन, हजरत अमर बिन मैमून अल औदी बहुत मशहूर ताबई, वो कहते हैं यमन में थे अमर बिन मैमून अल औदी। जब सहाबी रसूल मुआज़ बिन जबल रजी अल्लाह वान बहीसियत दाई और मुबल्लिग आए यमन, तो कहते हैं मुझे उनकी शख्सियत इतनी अच्छी लगी, मैं उनसे करीब हुआ और अल्लाह ने उनके दिल में मेरी मोहब्बत डाल दी। फरमाते हैं हजरत मुआज़ की सोहबत में मैं ऐसे जुड़ा रहा, ऐसे लगा रहा, फमा फारख्तुहु हत्ता दफनतुहु मय्यितन बिश्शाम। फरमाते हैं यमन में जब
तक मुआज बिन जबल रजी अल्लाह रहे मैं उन्हीं के साथ रहा, यहां तक के जब वो यमन से निकल के शाम गए मैं भी उनके साथ शाम गया, यहां तक के उन अपने हाथों से मैंने उन्हें दफन किया। फरमाते हैं मुआज बिन जबल रजी अल्लाह अनहु की वफात के बाद मैंने देखा कि अब किसकी सोहबत अपनाऊं, देखा कि कौन सबसे बड़े आलिम है, तो मुझे नजर आया कि अब्दुल्ला बिन मसूद रजी अल्लाह अनहु बड़ी सी इल्म शख्सियत है, तो मैंने हजरत मुआज के बाद हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद रजी अल्लाह अनहु की सोहबत अपनाई और वफात तक हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद रजी अल्लाह अनहु की सोहबत में रहा। अमर बिन मैमून अलाउदी जो सबसे मशहूर ताबई वो फरमाते हैं असल हजरात ये सोहबत ये हमारे बस असलाफ अपने से बड़े और अपने से नेक लोगों की सोहबत में रहकर उनसे अखलाक सीखते थे, अल्लाह से ताल्लुक कैसे होना चाहिए, आखिरत तलबी कैसे होती है, दुनिया में जोहद कैसे होता है, ये नेक लोगों की सोहबत से वो सीखा करते थे। इमाम अहले सुन्नत वल जमा इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह उनकी जो मजलिस हदीस होती थी जिसमें वो हदीस पढ़ाया करते थे, हदीस लिखाया करते थे, हदीस इमला करवाया करते थे। इमाम अहमद की मजलिस हदीस के बारे में आता है कि इमाम अहमद बिन हम्बल रहिमहुल्ला की मजलिस हदीस में 5000 स्टूडेंट रहते थे, 5000। फरमाते हैं इन 5000 में से 500 होते थे जो हदीस लिखने के लिए बैठते थे, जो हदीस लिखने के लिए बैठते थे, बाकी जो 4500 तलबा हैं, बाकी जो 4500 स्टूडेंट्स हैं वो क्या करते थे, कहा वो इमाम अहमद की मजलिस में शरीक होते थे उनकी सोहबत का शरफ हासिल करने के लिए, उनका अदब सीखने के लिए, उनके अखलाक सीखने के लिए। ये हमारे असलाफ हैं रहमतुल्लाह अलैहि अजमईन, वो दुआएं करते थे, अल्लाह से दुआएं करते थे, अल्लाह मुझे नेक सोहबत नसीब कर दे, अच्छा साथी नसीब करते थे, मांगते थे वो। हजरत अलकमा फरमाते हैं मैं शाम गया, शाम में जब दाखिल हुआ मैंने अल्लाह से दुआ की, अल्लाहुम्मा यस्सिर ली जलीसन सालिहा, अल्लाहुम्मा यस्सिर ली जलीसन सालिहा, अल्लाह मुझे अच्छा साथी नसीब कर दे, इस सरजमीन शाम में अच्छा दोस्त नसीब कर दे। फरमाते हैं इस दुआ की बदौलत सरजमीन शाम में सहाबी रसूल हजरत अबू दरदा रजी अल्लाह अनहु की सोहबत का शरफ मुझे मिला। हजरत हुरैस बिन कबीसा रहिमहुल्लाह फरमाते हैं मैं मदीने से बाहर रहता था, मदीना आया, मैंने अल्लाह से दुआ की, अल्लाहुम्मा यस्सिर ली जलीसन सालिहा, अल्लाह मुझे अच्छी सोहबत नसीब कर दे, अच्छा साथी नसीब कर दे। फरमाते हैं इस दुआ की बदौलत मदीने में अल्लाह ताला ने मुझे सहाबी रसूल हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह अन्हु की सोहबत का शरफ अता किया। हजरात नेक लोगों की सोहबत अल्लाह वालों की सोहबत हमें बहुत कुछ अता करती है, बहुत कुछ। क्या चीज मिलती है हमें, क्या एजाजात मिलते हैं, नेक लोगों की सोहबत हमें मकामात बुलंद का मुस्तहिक बनाती है। हम शायद उतने नेक नहीं रहेंगे लेकिन नेक लोगों की मोहब्बत की वजह से अल्लाह उनके मकामात का मुस्तहिक हमें बना देता है। क्यों, अल्लाह के पास कानून ये अल मरउ मअ मन अहब, हदीस है अल मरउ मअ मन अहब, कियामत के रोज आदमी उन लोगों के साथ होगा जिनसे वो मोहब्बत करता है। तो लिहाजा नेक लोगों की सोहबत हमें मकामात बुलंद का मुस्तहिक बना देती है। हम उतने नेक ना होंगे जितने वो हैं लेकिन उनसे मोहब्बत की वजह से अल्लाह हमारे मरातिब बुलंद कर देगा। जरा हम सूरह कहफ पढ़ते हैं, गौर कीजिए, अहले इल्म ने वो नुक्ता बताया, कुत्ता, किसी को गाली देना हो तो हम कहते हैं कुत्ता है, समझ रहे, कुत्ता एक हकीर मखलूक है हमारी नजरों में, लेकिन लेकिन अल्लाहु अकबर अहले कहफ जो असहाबे कहफ थे, असहाबे कहफ जो गार में जाकर छुपे उनके साथ एक कुत्ता भी था, एक कुत्ता भी था, जब गार में जाकर वो छुपे तो वो एक पहरेदार के तौर पर, मुहाफिज के तौर पर गार की चौखट पे पैर फैलाए हुए, हाथ फैलाए हुए बैठ गया, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत के कलाम कुरान मजीद में उसने जगह पाई, अल्लाह जहां अपने इन मुवहिद बंदों का जिक्र करता है जो तौहीद की हिफाजत के लिए गार में जाके छुप के सो गए, वहीं अल्लाह इन नौजवानों के साथ साथ उनके कुत्ते का भी खास तौर पे तज़किरा करता है। जब अल्लाह ये कहता है वकल्बुहुम बासितुन ज़िराईही बिलवसीत, वकल्बुहुम बासितुन ज़िराईही बिलवसीत, अहले इल्म ने कहा कि देखो कुत्ते
कुत्ता कुत्ता जैसी हकीर मखलूक, लेकिन उसने अल्लाह वालों की सोहबत अपनाई, अल्लाह के कलाम में उसने जगह पा ली और कियामत की सुबह तक पढ़ने वाले पढ़ते रहेंगे वकलबुहुम बासितुन ज़िराइहि बिलवसीस। नेक लोगों की सोहबत अगर कुत्ते की किस्मत को इस कदर सवार सकती है, सोचो हम और आप, हम जैसे गुनहगार। हजरत कल रोजे कियामत कोई रिश्ता ना होगा, दुनिया के सारे रिश्ते खत्म हो जाएंगे, दुनिया के सारे ताल्लुकात खत्म हो जाएंगे, दुनिया की सारी दोस्तियां खत्म हो जाएंगी। दोस्त दोस्त के लिए अजनबी बन जाएगा, रिश्तेदार रिश्तेदार के लिए अजनबी बन जाएगा, नफसी नफसी का आलम होगा। हश्र के उस मैदान में भी अल्लाह रब्बुल इज्जत कहता है कि नेक और साले लोग जिनकी दोस्तियां अल्लाह की खातिर कायम रही, वो दोस्ती हश्र के मैदान में भी कायम रहेगी, अपना रंग दिखाएगी। जब अल्लाह ने कहा कुरान में अल अखिल्ला यौम इज़िन बादुहुम लिबादिन अदु इल्ला المتقين, अल अखिल्ला यौम इज़िन बादुहुम लिबादिन अदु इल्ला المتقين। कल रोज कियामत जिगरी दोस्त का दुश्मन रहेगा। अगर हश्र के मैदान में किसी की दोस्ती कायम रहेगी, बाकी रहेगी, अल्लाह वालों की रहेगी, वो हश्र के मैदान में भी जहां वालिद औलाद के हक में अजनबी बन जाएगा, जहां औलाद वालिदैन के हक में अजनबी बन जाएगी, पर अल्लाह वालों का ये ताल्लुक, अल्लाह वालों का ये रिश्ता हश्र के मैदान में भी कायम रहेगा और अपना रंग दिखाएगा। और इससे बड़ी बात क्या है, अल्लाह रब्बुल इज्जत हदीस कुदसी में फरमाता है, सही हदीस है और मशहूर हदीस है, कहा वजबत मोहब्बती लिल मुतहब्बैन फी वल मुतज़ाबिरैन। अल्लाह फरमाता है दो ऐसे बंदे जो आपस में एक दूसरे से मोहब्बत करते हो मेरी खातिर, जैद बकर को चाहता है मेरी खातिर, बकर जैद को चाहता है मेरी खातिर, जिनकी आपसी दोस्ती का दारोमदार मैं हूं, अल्लाह कहता है जो मेरी वजह से एक दूसरे से मोहब्बत करते हो, जो मेरी खातिर एक दूसरे से ताल्लुक रखते हो, जो मेरी खातिर एक दूसरे से रिश्ते को निभाते हो, उन बंदों के हक में ये मैं बशारत सुनाता हूं कि वजबत मोहब्बत ही, उनके हक में मेरी मोहब्बत वाजिब हो गई, बशारत अल्लाह की जानिब से उनके हक में मेरी मोहब्बत वाजिब हो गई। और हश्र के मैदान में जब सूरज सरों पर होगा, मखलूक पसीने में डूबी हुई होगी, उस वक्त भी प्यारे नबी फरमाते हैं कि जिन लोगों को अल्लाह तबारक व तआला के अर्श का खुसूसी साया नसीब होगा, फरमाया रजुलान तहाब्बा फिल्लाह, दो ऐसे अफराद, दो ऐसे मुसलमान, दो ऐसे मुवाहिद, दो ऐसे मोमिन जिन्होंने आपस में एक दूसरे से मोहब्बत की सिर्फ अल्लाह की खातिर, सालहियत की खातिर, तकवे की खातिर, नेकी की खातिर, वो भी कल अल्लाह तबारक व ताला के अर्श के साये में होंगे। हजरात मौजूदा दौर, मौजूदा जमाना, जिस जमाने में यकीनन अल्लाह वालों की बड़ी किल्लत है, बड़ी कमी है, अहले सलाह अहले ज़ोद अहले तकवा, तो ये नेक सोहबत की कमी हम कैसे पूरी कर सकते हैं। ये नेक सोहबत की कमी को पूरी करने का एक आसान सा जरिया और मुअस्सिर जरिया ये है कि हम नेक लोगों की जिंदगियां पढ़ें। हमारे लिए जरूरी है मोहतरम भाइयों, हमारे अंदर किताबों को पढ़ने का मिजाज आए, ये इंटरनेट की वजह से, मोबाइल की वजह से किताबों के पढ़ने का मिजाज रुखसत हुआ जा रहा, किताबों के पढ़ने का मिजाज, मुताले का मिजाज होना चाहिए। और हम में से हर शख्स के लिए जरूरी है सबसे पहले नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत का जाती तौर पर हम खुद मुताला करें, हम खुद पढ़ें प्यारे नबी की लाइफ हिस्ट्री, फिर खुलफाए राशिदीन की जिंदगियों को पढ़ें, सहाबा सहाबियात की जिंदगियों को पढ़ें, ताबईन और तबे ताबईन की जिंदगियों को पढ़ें, अल्लाह वालों की जिंदगियों को पढ़ें। ये जिंदगियों का मुताला जब हम करेंगे, हमें यूं महसूस होगा कि जैसे हम उनके साथ जी रहे हैं। अब्दुल्लाह बिन मुबारक रहमतुल्लाह अलैह, दूसरी सदी हिजरी के बहुत बड़े मुहद्दिस, हदीस रसूल के बहुत बड़े खादिम, नमाज पढ़ते थे और नमाज पढ़ के फौरन घर चले जाते थे, जैसे आम सारे लोग खड़े होकर गुफ्तगू करते, बातचीत करते, अब्दुल्लाह बिन मुबारक नहीं खड़ते थे, गुफ्तगू में मशगूल नहीं रहते थे, सलाम फेरा सीधे घर चले गए। एक मरतबा लोगों ने उन्हें रोक लिया, लोगों ने रोक के कहा अब्दुल्लाह बिन मुबारक जरा आप हमारे साथ खड़िए, रुकिए, हमारे साथ कुछ गुफ्तगू कीजिए। नमाज से सलाम फेर दिया, फौरन घर चले जाते हैं। अब्दुल्लाह बिन मुबारक ने कहा लोगों मैं आपके साथ खड़ूंगा, गुफ्तगू करूंगा, क्या होगा, गीबतें होती हैं, फलां फलां की बुराइयां बयान की जाती हैं, मैं तो फौरन घर जाके अल्लाह के नबी और अल्लाह के नबी के सहाबा के साथ जीता हूं,
क्या मतलब? अल्लाह के नबी और अल्लाह के नबी के सहाबा के साथ जीने का मतलब, वो जो हदीस लिखा करते थे, वो जो हदीस पढ़ा करते थे, हदीस की किताब वो जो तदवीन करते थे, खाल रसूलुल्लाह जो कहते थे, अन अबी हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु, अन जाबिर इब्ने अब्दुल्लाह रज़ियल्लाहु अन्हु, इस तरह वो हदीस को लिखते हुए उन्हें यूं महसूस होता जैसे वो प्यारे नबी और सहाबा के साथ जी रहे हो। यही चीज है मोहतरम भाइयों, नेक लोगों की जिंदगियों का मुताला, उनकी जिंदगियों को हम पढ़ेंगे, ये मुताला हमें नेक लोगों की सोहबत अगर मुआशरे में मुयस्सर नहीं है तो ये किताबें ये कमी पूरी कर सकती हैं, इसलिए बहुत जरूरी है। न्यूज़पेपर तो हम में से बहुत सारे इतने अहतमाम से पढ़ते हैं, बाज लोग तो इतने अहतमाम से पढ़ते हैं कि पढ़ने का लफ्ज भी उनके लिए छोटा है, न्यूज़पेपर को चाट लेते हैं बाज लोग, न्यूज़पेपर पढ़ने का इतना रुझान, और अल्लाह वालों की नेक लोगों की जिंदगियों को पढ़ने की तौफीक हमें नहीं होती। आज दुनिया की तमाम जिंदा जबानों में प्यारे नबी की लाइफ हिस्ट्री, सहाबा की लाइफ हिस्ट्री मौजूद है, हमें पढ़ना चाहिए, ये चीज हमें हमारे दिलों में उनकी मोहब्बत पैदा करेगी, और नेकी जोहद तकवे और अखलाक व आदाब में वो जिस मुकाम पे फाइज थे वो चीजें हम सबको सीखने को मिलेंगी। दुआ है रब्बुल इज्जत से अल्लाह तबारक व तआला मुझ कहने वाले को और आप सभी सुनने वालों को जिंदगी में नेक लोगों की सोहबत अपनाने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाहुम्मा आमीन। हजरात अल्हम्दुलिल्लाह माह रमजान बहुत करीब है, इंशाअल्लाह आने वाले जुमे से कबल हम माह रमजान में दाखिल हो जाएंगे। इस आने वाले रमजान का इस्तकबाल जज्बे अमल से कीजिए और अपने ईमान की तजदीद करके कीजिए, नेक अजाइम और बुलंद इरादों को लेकर आने वाले इस माह मुबारक का इस्तकबाल कीजिए। दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला इस माह आने वाले रमजान को मेरी और आपकी जिंदगी का इनकलाबी रमजान बनाए और इसकी कदर करने की अल्लाह हम सबको तौफीक अता फरमाए। खुतबे के इख्तिताम पर मैं ऐलान पर अपनी गुफ्तगू खत्म करता हूँ। आप माशाल्लाह गुज़िश्ता एक दो महीनों से कई मसाजिद का ताउन करते हुए आए, आज भी एक मस्जिद के जिम्मेदार आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं। यहीं बेंगलुरु ही में खनी संद्रा के करीब जगह खरीदी गई है 50/4 लाख में, जिसमें 17 लाख अदा कर दिए गए हैं और बाकी 37 लाख वाजिबुल अदा हैं। वो जिम्मेदार ताउन के लिए आपकी खिदमत में आए हैं, गुजारिश है कि ताउन करते हुए जाएं। एक मुसल्ला 3,200 रुपये और निसफ मुसल्ला 1,600 रुपये, जिनको अल्लाह ने इस्तेआत दी है वो मुसल्ला भी खरीदने की कोशिश करें। अल्लाह ताला आप सब के सदक़ात व खैरात को कबूल फरमाए। अल्लाहुम्मा आमीन। बारकल्लाहु बारकल्लाहु लना व लकुम फिल कुरानिल अज़ीम व नफ़अना व إياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم رب حليم।